दोस्तों, आपने दिल्ली के उत्तर नगर के तरुण हत्याकांड के बारे में सुना होगा, जहां पे एक मुस्लिम फैमिली ने एक हिंदू लड़के को होली पे एक छोटी सी बात पे मार दिया। उसके ऊपर हमारे योगी जी का क्या कहना है, आप देखिए और कमेंट में अपनी राय जरूर दीजिए। सख्त निर्देश हैं कि भाई जिसको रंग से परहेज है उसमें मत डालना, लेकिन फिर भी पड़ गया है और प्रशासन उसको साफ करके फिर से नगाई पुताई कर दे रहा है। ये कौन सी बात है? क्या रंग बिरंगे कपड़े पहनते नहीं? हिंदू से ज्यादा रंग बिरंगे तो मुसलमान ही पहनता कपड़ा, तो फिर रंग से परहेज क्यों? यार रंग बिरंगे कपड़े पहने, लेकिन अगर रंग पड़ जाए तो हाय तौबा मचाते हैं। ये नहीं हो सकता है, दोहरा चढ़ क्यों मचा दी?